Hello everyone, welcome back to my channel. In this video we will be solving exercise 3.2. In the past lectures we have covered basic operations that are performed by matrices like addition, subtraction, multiplication, and now on the basis of that operations we will be solving certain set of questions in this exercise. Okay, so let's begin. So, as you can see in the first question that we have for exercise 3.2, we have been given three matrices A, B and C. And what we need to do, we have been given certain parts. Like in the first part, we need to basically perform A plus B operation. Like we need to add matrix A and B. In second, we need to just make the difference of two matrices A and B. Then we need to, in the C part, we need to basically multiply the matrix A by 3 and then subtracting it with matrix C and so on. Basically some operations that we have. So let's do, we will solve each question's any part. Like I'll just try to choose one of the difficult part and you can practice it on yourself. And in case you have any query, you can write down in the comment section. So let's perform with the question number 1. We have been given that we need to do is 3A minus C. Okay, so first thing that we need to do is we need to multiply the matrix A with 3. A matrix is 2, 4, 3, 2 and we need to subtract it with C matrix minus 2, 5, 3 and 4. Okay, so let's do 3, 2, 6, 4, 3, 12, 9, 3, and 6. We have been given and then we need to just subtract it with another matrix. So, you know, we just need to subtract each element of matrix A with the matrix, with the corresponding element of the matrix, another matrix. In this case, it is C. So, 6 minus, and here is minus 2. So, 6 plus 2 is 8. 12 minus 5 is 7. 9 minus 3 is 6. And 6 minus 4 is minus 2. So, this is the resultant matrix that we got after performing that operation. So you can basically solve each part, like you just need to add the two matrix, and agar aapko koi bhi doubt hai addition of matrix mein ya difference mein to aap last video hamari dekh sakte ho, usme maine aapko kuch examples ke sath bhi solve karke dikhaya tha. Okay, so let's begin with question number 2. Question number 2 mein bhi hame operations perform karne hai, hame matrices given hai, hame uske beech mein operand given hai ki hame kaun sa matrix ka kaun se kya multiply karna hai, kya add karna hai, kya subtract karna hai. To hame question number 2 mein charo parts mein hame sirf add karna hai. So let's do with the part 1. A B minus B A plus A B B A. Okay, so what is it? A plus A is 2A, 2B, minus plus B is 0, A plus A is 2A. So we have been given this resultant matrix. Okay, so आप quickly second part देखो. Second part में क्या है, हमें A square plus B square plus 2AB करना है. तो आपको याद होगा कि A square plus B square plus 2AB एक identity होती है, जो होती है हमारी A plus B का whole square. As you know, हमारे पास एक identity होती है, A plus B का whole square का formula होता है, A square plus B square plus 2AB. तो आप a square plus b square plus 2ab को क्या लिख सकते हो, a plus b का whole square. Similarly आप यहाँ पे देखोगे b plus c का square, b square plus c square 2bc, ये भी b plus c का whole square बन के identity बनेगी. a square plus c square minus 2ac ये आपकी बनेगी a minus c के whole square की identity. Similarly fourth वाला element को जब आप add करोगे a square plus b square minus 2ab वो आपकी बनेगी a minus b का whole square की identity. तो आपकी ये रिजल्टेंट मैट्रिक्स क्या बन जाएगा, आपका बन जाएगा a प्लस बी का होल स्क्वायर फर्स्ट एलिमेंट, सेकेंड आपका बनेगा p प्लस सी का होल स्क्वायर, देन a माइनस सी का होल स्क्वायर, एंड द फोर्थ एलिमेंट वुड बी a माइनस बी का होल स्क्वायर. सो ये आपका रिजल्टेंट मैट्रिक्स होगा आपके सेकेंड पार्ट का. थर्ड पार्ट तो आप इजिली सॉल्व कर ही सकते हो क्योंकि आपको एलिमेंट्स गिवन है, आपको जस्ट स्टार्ट करना है. और फोर्थ वाले पार्ट में आप देख सकते हो कॉस स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर. आपको पता है कि हमारी ट्रिगो में एक आइडेंटिटी होती है, cos square x plus sin square x is equal to 1, हमेशा 1 होता है. तो आप जब हर एक एलिमेंट को ऐड करोगे आप देख सकते हो cos square x plus sin square x आपका 1 बन जाएगा, sin square x plus cos square. सिमिलरली हर एलिमेंट आपका क्या बन जाएगा, 1 बन जाएगा. तो आपका फोर्थ पार्ट में रिजल्टेंट मैट्रिक्स क्या आएगा, हर एलिमेंट आपका 1 1 1 1 ये आएगा. ओके, सो दिस इज द सेकेंड क्वेश्चन.
लेट्स स्टार्ट विथ क्वेश्चन नंबर थ्री. क्वेश्चन नंबर थ्री में बेसिकली आपको क्या करना है, आपको कुछ मैट्रिसेस गिवन है हर पार्ट में, आपको बस उनको प्रोडक्ट निकालना है, आपको बस मल्टीप्लाई करना है. और मल्टीप्लीकेशन मैंने आपको लास्ट लेक्चर में ही बताया था कि कैसे करते हैं. हमें सबसे पहले चेक करना होता है मैट्रिसेस का ऑर्डर, और फर्स्ट मैट्रिक्स का जो कॉलम होता है हमारा, कॉलम ऑर्डर होता है m, n क्रॉस m. अगर हम कंसिडर करते हैं कि एक मैट्रिक्स का ऑर्डर होता है, तो n क्रॉस m में जो हमारा फर्स्ट मैट्रिक्स का m होता है वो सेकेंड मैट्रिक्स के n के साथ सेम होना चाहिए, वरना प्रोडक्ट निकालना नहीं निकाल सकते हम. तो हमें दो, ये हमारा प्री रिक्विजिट होता ही है. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. एक मैं पार्ट कर देती हूँ, 1, 2, 3. और मैंने आपके लास्ट लेक्चर में जब मैं आपको मल्टीप्लीकेशन समझा रही थी मैट्रिसेस की, तो उसमें भी मैंने आपको दो एग्जांपल्स लेके मैट्रिसेस की मल्टीप्लीकेशन बताई थी. तो मैंने आपको कहा था कि आप उसको और प्रैक्टिस करो, तो आपकी मल्टीप्लीकेशन मैट्रिसेस का बहुत इजीली आप सॉल्व कर सकते हो. तो आप एग्जाम्पल के क्वेश्चन से सॉल्व कर सकते हो. 2, 3, 4, हमें ये दो मैट्रिक्स गिवन है, हमें इनका मल्टीप्लीकेशन करना है. तो हम अब सबसे पहले ऑर्डर निकालेंगे, ऑर्डर लिखेंगे. नंबर ऑफ रोज कितनी है, 3. 3 क्रॉस 1 हमारा इसका ऑर्डर है, क्योंकि कॉलम 1 है. सिमिलरली इसमें हमारे पास 1 रो है और कॉलम है 3, तो 1 क्रॉस 3. आप देख सकते हो फर्स्ट मैट्रिक्स का m हमारा सेकंड मैट्रिक्स के n के साथ इक्वल है, तो आपका ये मैट्रिक्स प्रोडक्ट निकाल सकते हो. और आपका रिजल्टेंट मैट्रिक्स का क्या ऑर्डर बनेगा, 3 क्रॉस 3. ओके, सो लेट्स मल्टीप्लाई दीज टू मैट्रिक्स. तो आपको पता है रिजल्टेंट मैट्रिक्स 3 क्रॉस 3 होगा. तो मैंने आपको बताया था हमें, अगर हमें फर्स्ट एलिमेंट निकालना है, तो फर्स्ट मैट्रिक्स का फर्स्ट रो और सेकंड मैट्रिक्स का फर्स्ट कॉलम लेंगे और उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, और साथ में जो जो एलिमेंट्स होंगे उनको हम ऐड कर देंगे. तो यहाँ का 1, 2, 2 1 2. सिमिलरली इधर भी फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, 1, 3, 3, 4. सेकेंड का सी क्या हमारा यहाँ पे, 8, 2, 1. सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, तो फर्स्ट मैट्रिक्स का सेकेंड रो, सेकेंड मैट्रिक्स का फर्स्ट कॉलम, 2, 2 4. सिमिलरली 6, 8. अब 8, 3, 1 हुआ, फर्स्ट मैट्रिक्स का थर्ड रो, सेकेंड मैट्रिक्स का फर्स्ट कॉलम, 3, 2 6, 9 and 4, 3, 12. ये आपका रिजल्टेंट मैट्रिक्स हो जाएगा. ओके, सो सिमिलरली आप और पार्ट भी सॉल्व कर सकते हो मैट्रिसेस के थर्ड क्वेश्चन में. अगर थर्ड क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो. किसी भी पार्ट में आपको कोई कंफ्यूजन हो तो आप लिख देना, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करके दिखा दूंगी. ओके, सो लेट्स स्टार्ट विथ क्वेश्चन नंबर फोर्थ. क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपको गिवन है कि आपके पास 3 मैट्रिसेस हैं, ए बी एंड सी आपको गिवन है कि, और आपको क्या कंप्यूट करना है, आपको बेसिकली कंप्यूट करना है ए प्लस बी और बी माइनस सी. वो आप कर सकते हो, आपको सिर्फ 2 मैट्रिसेस को ऐड और यहाँ सब्ट्रैक्ट करना है. ऑल्सो हमें वेरीफाई करना है कि ए प्लस बी माइनस सी इज इक्वल टू ए प्लस बी माइनस सी. तो आपको जब मैं एडिशन और सब्ट्रैक्शन बता रही थी, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन को मैट्रिसेस कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को फॉलो करता है. और कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी मैंने आपको क्या बताई थी, ए प्लस बी इज इक्वल टू बी प्लस ए. और ये आपकी जो इन्होंने प्रूफ करने के लिए बोला है वो आपकी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होती है. तो उसमें बस आपको प्लस माइनस का फर्क है. अगर एसोसिएटिव प्रॉपर्टी आपको निकालनी होती है, तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ये होती है कि ए प्लस बी, मतलब आप पहले a प्लस बी का ऑपरेशन परफॉर्म करोगे, उन दोनों को ऐड करोगे, फिर c को ऐड करोगे, वो हमेशा हमारी इक्वल होनी चाहिए. या तो पहले आप b प्लस सी ऐड कर रहे हो मैट्रिक्स का, उसके बाद रिजल्टेंट जो आपका मैट्रिक्स आ रहा है उसको आप a से ऐड कर रहे हो. तो ये एसोसिएटिव लॉ प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा कि नहीं, ठीक है. और इसमें बस आपको क्या करना है, आपको बी पहले वाले में आपको वेरीफाई क्या करना है, सबसे पहले आपको बॉडमास रूल पता है, आपको सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करना होता है. तो आपको कुछ नहीं करना, आपको पहले इस वाले में सबसे पहले b माइनस सी निकालना है, b और c को सब्ट्रैक्ट कर लेना, उसी में जो आपका रिजल्टेंट मैट्रिक्स आएगा उसमें आप a ऐड कर लेना. और सिमिलरली आप इसमें RHS में क्या करोगे, आप सबसे पहले a और b मैट्रिक्स को ऐड करोगे, और जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स आएगा उसको आप c मैट्रिक्स से माइनस करोगे. तो वो आप जब करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि दोनों LHS जो है आपकी वो RHS के इक्वल आ रही है, तो ये प्रूफ हो जाएगा. ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा. नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या करना है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको गिवन है कि ए मैट्रिक्स गिवन है, बी मैट्रिक्स गिवन है, और आपको कंप्यूट करना है 3a-5b. आपको क्या करना है, फर्स्ट मैट्रिक्स में सबसे पहले आपको फर्स्ट मैट्रिक्स को 3 से मल्टीप्लाई करना है, और सेकंड मैट्रिक्स को 5 से मल्टीप्लाई करना है, और दोनों को आपको सब्ट्रैक्ट करना है. तो आप देख सकते हो कि फर्स्ट मैट्रिक्स के आपके ऑलमोस्ट हर जो एलिमेंट है उसका जो डिनोमिनेटर है वो 3 है. तो आप जब 3 को मल्टीप्लाई करोगे तो आपका डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाएगा 3 की मल्टीप्लीकेशन के साथ, ठीक है, और वो आपका सॉल्व हो जाएगा. सिमिलरली उसको माइनस करके आप 5b निकाल लोगे और उसके बाद वो आपका सॉल्व हो जाएगा. ओके, सो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है 6th.
आपको क्या करना है, आपको सिंप्लीफाई करना है कॉस थीटा को मैट्रिक्स के साथ. तो आपको देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको कॉस थीटा को फर्स्ट मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, साइन थीटा को सेकेंड मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, और रिजल्टेंट मैट्रिक्स को आपको ऐड करना है. ओके, सो ये मैं आपको एक बार करके दिखा देती हूँ. ठीक है, मैं क्वेश्चन लिख रही हूँ अभी. सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको कॉस थीटा है, कॉस थीटा को आपका मैट्रिक्स है कॉस थीटा माइनस साइन थीटा, साइन थीटा और कॉस थीटा, और प्लस साइन थीटा कॉस थीटा माइनस कॉस थीटा और साइन थीटा, आपके ये सेकेंड मैट्रिक्स के एलिमेंट्स हैं. ओके, सो ये आपका क्वेश्चन है, और आपको क्या करना है, आपको इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है. ओके, सो फर्स्ट व्हाट वी नीड टू डू इज टू मल्टीप्लाई द कॉस थीटा विद फर्स्ट मैट्रिक्स एंड सेकेंड साइन थीटा मैट्रिक्स विद द सेकेंड मैट्रिक्स. उसके बाद आपको उनका रिजल्ट इन दोनों मैट्रिक्स को ऐड करना है. सो कॉस थीटा इंटू कॉस थीटा इज कॉस स्क्वायर थीटा, कॉस थीटा साइन थीटा, कॉस थीटा माइनस मतलब माइनस कॉस थीटा साइन थीटा, और सेकेंड वो आपका कॉस स्क्वायर थीटा प्लस, सिमिलरली यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, आपको बस साइन थीटा को मल्टीप्लाई करना है, साइन स्क्वायर थीटा माइनस साइन थीटा कॉस थीटा, कॉस थीटा साइन थीटा, साइन स्क्वायर थीटा. ओके, अब आपको इनको ऐड करना है. तो कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा, मैंने आपको अभी पीछे बताया कि कॉस स्क्वायर एक्स और साइन स्क्वायर एक्स को जब आप ऐड करते हो तो वो वन होता है. तो वन कॉस थीटा साइन थीटा माइनस साइन थीटा कॉस थीटा. अब कॉस थीटा साइन थीटा लिखो या साइन थीटा कॉस थीटा लिखो, सेम ही बात है. तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो जीरो. सिमिलरली यहाँ पे माइनस है, पॉजिटिव टर्म में ऐड करोगे तो जीरो, और कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा इज वन. सो आपका रिजल्टेड मैट्रिक्स आया 1001. ओके, सो ये इजी था. नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या करना है, हमें फाइंड करना है एक्स और वाई. जब हमें दो क्वेश्चन, दो पार्ट्स है इसके. पहले पार्ट में हमें गिवन है कि एक्स प्लस वाई जो है वो इक्वल टू 7205 है, और एक्स माइनस वाई इक्वल टू 3003 है. ओके, तो अब आपको इस मैट्रिक्स को सॉल्व करना है. ओके, ओके, सो ओके, ओके, सो सेवेंथ क्वेश्चन है आपके पास कि आपको एक्स और वाई फाइंड करना है, और आपको कुछ कंडीशंस गिवन है कि एक्स प्लस वाई जो आपका इस मैट्रिक्स के इक्वल है और एक्स माइनस वाई इस मैट्रिक्स के इक्वल है. तो आपको दो आपको स्टेटमेंट्स गिवन है, और आपको दो स्टेटमेंट्स से सॉल्व करना है. ये आपको बिल्कुल सिमिलर हो गया कि आपको दो इक्वेशंस गिवन होती है जिसमें दो वेरिएबल्स होते हैं एक्स और वाई, और आपको एक्स और वाई को फाइंड करना होता है. ओके, सो लेट्स नोट डाउन दिस क्वेश्चन. मैं एक पार्ट आपको सॉल्व करके दिखा देती हूँ. क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का फर्स्ट पार्ट आपको गिवन है एक्स प्लस वाई जो है वो इक्वल है 7205, एंड एक्स माइनस वाई जो है वो आपका इक्वल है 3003. और आपको क्या फाइंड करना है, आपको फाइंड करना है एक्स और वाई, एक्स और वाई की क्या वैल्यू है, आपको ये फाइंड करना है. तो हमने दो इक्वेशंस बनाई, एक्स प्लस वाई गिवन है, एक्स माइनस वाई गिवन है. तो आप कैसे फाइंड कर सकते हो, या तो आप दोनों मैट्रिक्स को ऐड कर लो, या दोनों मैट्रिक्स को सॉल्व करो. आइदर ऑफ द अप्रोच वर्क करेगी. इजीली हम क्या करते हैं, हम ऐड करना पसंद करते हैं ज्यादा, तो हम ऐड कर लेते हैं. तो एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई का जो आपको दो मैट्रिक्स गिवन है, लेट्स अज्यूम दिस इज ए एंड लेट्स अज्यूम दिस मैट्रिक्स इज बी. ओके, ये आपको दो इक्वेशंस गिवन है, तो मैं ऐड कर लेती हूँ. तो हम इनको अगर ऐड करेंगे तो एक्स प्लस एक्स इज टू एक्स, मतलब फर्स्ट इक्वेशन एंड सेकेंड इक्वेशन को हम ऐड करें, प्लस वाई माइनस वाई आपका कैंसिल हो जाएगा तो जीरो हो जाएगा, प्लस जीरो इज इक्वल टू ए प्लस बी. तो एक्स क्या हुआ आपका, एक्स हुआ आपका हाफ ए प्लस बी. ओके, सो आपका एक्स निकल जाएगा. तो अब हम क्या करते हैं, हम ए प्लस बी का मैट्रिक्स को सीधा ऐड करते हैं. तो क्या है, 7205 प्लस 3003. ओके, ये थोड़ा अब आप इनको ऐड करो, 7310028 ये आपका मैट्रिक्स आ गया. अब आपका ए प्लस बी मैट्रिक्स आ गया, एक्स की वैल्यू क्या है, हाफ. तो आप इसको हाफ से डिवाइड कर मल्टीप्लाई कर दो, सॉरी हाफ से मल्टीप्लाई कर दो, या इधर टू से डिवाइड कर दो. तो हाफ से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आया, 5014.
तो ये आपकी x की वैल्यू आई. ओके, अब आपको ये आपकी 4 ये आई आपकी x की वैल्यू. जब आपकी x की वैल्यू आ गई तो आपको सिंपली अब y की वैल्यू निकालनी है. कैसे कि आपको पता है कि गिवन है x प्लस वाई इज इक्वल टू ए है, x की वैल्यू आपकी निकल गई है तो y की वैल्यू क्या होगी, a माइनस x. तो आपको कुछ नहीं करना, बस आपको x जो आपका निकला है मैट्रिक्स उसको a से आपको सब्ट्रैक्ट कर देना है. ओके, सो लेट्स डू. आपका ए मैट्रिक्स क्या था, ए मैट्रिक्स था आपका 7205 एंड आपका एक्स मैट्रिक्स है 5104. तो आपकी वाई मैट्रिक्स की वैल्यू आ जाएगी, जस्ट माइनस कर दो 2 0 1 0 2 -1 1 5 -4 1. सो आपका ये है वाई मैट्रिक्स. तो आपका एक्स और वाई मैट्रिक्स की वैल्यू आ गई. तो ये था आपका सेवन्थ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट. तो सेवन्थ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया हमारा. सेकेंड पार्ट भी ईजी है, 2x प्लस सेकेंड पार्ट भी आपका इजी है. आपका क्या है, 2x प्लस 3y गिवन है और 3x प्लस 2y गिवन है. तो दो इक्वेशंस आ गई. आइदर आप क्या करो, आप आइदर फर्स्ट इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई कर दो और सेकेंड इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या होगा आप. ओके, सो फर्स्ट पार्ट आपका क्लियर है. अब सेकेंड पार्ट हमें गिवन है. सेकेंड पार्ट में हमें दो इक्वेशंस गिवन है, 2x प्लस 3y के मैट्रिक्स गिवन है और 3x प्लस 2y का मैट्रिक्स गिवन है. तो यहां तो आप ऐसे कर सकते हो कि फर्स्ट इक्वेशन को आप 3 से मल्टीप्लाई कर दोगे और सेकेंड इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका x का जो कोफिशियंट है वो 6 बन जाएगा दोनों इक्वेशन पे. तो आप उसको इजिली सब्ट्रैक्ट कर सकते हो या आप दूसरा अप्रोच ले सकते हो. आप फर्स्ट इक्वेशन को आप 2 से मल्टीप्लाई कर सकते हो और सेकेंड इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई कर सकते हो. तब आपका y जो है वो सेम आ जाएगा 6 कोफिशिएंट के साथ एंड सिमिलरली आप उसको सब्ट्रैक्ट या ऐड कर सकते हो. ओके, सो सेकेंड पार्ट भी आपका क्लियर हो जाएगा. अब हमें एट क्वेश्चन क्या है, एट क्वेश्चन में हमें x फाइंड करना है. y मैट्रिक्स हमें गिवन है और हमें एक और प्रॉब्लम, एक और इक्वेशन गिवन है, गिवन कि 2x प्लस y जो है वो हमारा एक मैट्रिक्स के इक्वल है. तो y मैट्रिक्स आपको गिवन है तो y मैट्रिक्स अगर आप इस इक्वेशन में पुट करोगे, y मैट्रिक्स आप इस इक्वेशन में पुट करोगे तो आप उसको वहां पे अगर दूसरी साइड लेके जाओगे तो वो माइनस हो जाएगा. तो यहाँ पे आके आपका जो ये माइनस है यहाँ पे आप लिख सकते हो -3124. अब इनको माइनस कर देना. अब आप इनको माइनस कर दोगे तो क्या आएगा, आपका 2x की वैल्यू आ जाएगी. तो x की वैल्यू क्या आई, आप उसको दोबारा हाफ से मल्टीप्लाई कर देना जैसे हमने अभी इस इक्वेशन में किया था. तो आपका वो इक्वेशन सॉल्व हो जाएगी. ओके, सो ये आपका क्वेश्चन क्लियर है. नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं. नाइन्थ क्वेश्चन में क्या है, आपको बस फाइंड करना है एक्स और वाई. आपको एक दोबारा गिवन है इक्वेशन तो आपको क्या करना है, सीधा 2 से मल्टीप्लाई करो. 2x क्योंकि 2 से मल्टीप्लाई हो रहा है. उसको y का आपको मैट्रिक्स गिवन है तो आप इन दोनों को ऐड कर दोगे तो आपका आ जाएगा. तो आपको क्या करना है, उसके बाद कोई इक्वेशन ही नहीं गिवन, उसके बाद आपको क्या करना है, बस आपको फर्स्ट एलिमेंट का जो आएगा उसको 5 के इक्वल पुट करना है क्योंकि इस मैट्रिक्स में आपको 5 गिवन है, इक्वल होगा क्योंकि ये इक्वल है मैट्रिक्स. तो आपकी सिमिलरली ऐसे x और y की वैल्यू आ जाएगी. मैं अभी बता देती हूँ आपको, 2 1 2 और ये, तो आपको क्या आएगा, 2 प्लस y इज इक्वल टू 5. तो y की वैल्यू आई आपकी 5 -2 3. सिमिलरली इसमें क्या होगा, आपका 2x प्लस 2 इज इक्वल टू 8. तो 2x इज इक्वल टू 6, x की वैल्यू 3. ओके, तो x और y दोनों की वैल्यू 3. लेट्स स्टार्ट विद द 10th क्वेश्चन. 10th क्वेश्चन में क्या आपको इक्वेशन को सॉल्व करना है फॉर x, y, z एंड t. सिमिलरली टू द 9th क्वेश्चन आपको मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करना है इधर भी RHS में और उसको इक्वेट कर देना है हर एलिमेंट में क्योंकि एक्स वाई अलग इक्वेशन है अलग अलग एलिमेंट्स में मैट्रिक्स के. तो आपका इजीली निकल जाएगा, कोई डिपेंडेंट ही नहीं है, आपको सीधा आंसर मिल जाएगा. ओके, 11th क्वेश्चन है. 11th क्वेश्चन में आपको गिवन है, इफ एक्स प्लस वाई, एक्स के साथ मैट्रिक्स है प्रोडक्ट में प्लस वाई का मैट्रिक्स है इज इक्वल टू 10 5. तो आपको एक्स और वाई की वैल्यूज फाइंड करनी है. तो आपको कुछ नहीं करना, ये वाला मैं आपको सॉल्व कर देती हूँ इजीली ताकि आपको थोड़ा और क्लियर हो जाए. ये है आपका क्वेश्चन नंबर 11th. 11th में आपको गिवन है कि इफ एक्स 2 3 प्लस वाई -1 1 इज इक्वल टू 10 और 5. तो आपको क्या फाइंड करना है, आपको फाइंड करना है एक्स एंड वाई की वैल्यूज. आपको कुछ और नहीं करना, आपको एक्स और वाई की वैल्यूज फाइंड करनी है. ओके, सो व्हाट वी नीड टू डू इज फर्स्ट वी नीड टू मल्टीप्लाई एक्स विद द एलिमेंट्स ऑफ मैट्रिक्स 2x 3x इसमें भी -y इज इक्वल टू 10 5. अब आपको क्या करना है, आपको ऐड करना है मैट्रिक्स को LHS में. तो 2x माइनस वाई 3x प्लस वाई इज इक्वल टू 10 और 5. अब आप देख सकते हो x और y एक ही एलिमेंट में है तो दो डिपेंडेंट इक्वेशंस बन गई हैं.
तो क्या करना है, 2x-y इज इक्वल्स टू 10 पहली इक्वेशन हुई, सेकेंड इक्वेशन है हमारी 3x+y इज इक्वल टू 5. ओके, सो लेट्स सॉल्व दीज टू इक्वेशंस. व्हाट वी कैन डू, वी कैन जस्ट सिंपली एड दीज टू एडिशंस टू इक्वेशंस, सो वी द y कैन गेट कैंसल्ड आउट. तो 3x+2x, 5x+y-y 0 इज इक्वल टू 10+5, 15. तो x की वैल्यू क्या आई, 3. अब x की वैल्यू 3 आ गई, किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो, 2, 3 - y इज इक्वल्स टू 10, 6 - y इज इक्वल्स टू 10, -y इज इक्वल्स टू 10 - x इज इक्वल्स टू 4. तो y की वैल्यू आई -4, x और y की वैल्यू आ गई. सो ये क्वेश्चन सिंपल ही था, लास्ट क्वेश्चन की था. आप जब प्रैक्टिस करोगे तो आपको और इजीली क्लियर हो जाएगा. 12th क्वेश्चन है आपके पास कि सिमिलरली हमें 3 को मल्टीप्लाई करना है मैट्रिक्स के साथ और इनको RHS को ऐड करना है दोनों मैट्रिक्स को, तो आपके पास x, y, z और w की वैल्यू आ जाएगी. ओके, सो ये था आपका 12th क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इस एक्सरसाइज में हमारे पास 22 क्वेश्चन है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम वो नेक्स्ट पार्ट में कवर करते हैं. तो आई होप आपको फर्स्ट 12 क्वेश्चंस इस एक्सरसाइज के क्लियर आउट हो. आप हर पार्ट प्रैक्टिस कर लो. इन केस यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन राइट डाउन इन द कमेंट सेक्शन, सो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन कर दूं. अदरवाइज आई कैन जस्ट रिप्लाई इट ऑन दैट क्वेश्चन दैट यू हैव पोस्टेड एज अ कमेंट ऑन दिस वीडियो. ओके, सो दिस इज इट फॉर दिस वीडियो. आई होप इट इज क्लियर. Please don't forget to like the video and subscribe to the channel. And the most important part, in case you have any query, you can write down in the comment section. We will be continuing the rest questions for the exercise 3.2 in the next video. Okay, thank you everyone.